चलिए देखते हैं किसके पास सबसे बड़ी गाड़ी है। अब रेड स्पाइडरमैन कौन सी गाड़ी लेकर आएगा आगे देखने से पहले। बेटा, मुझे देखकर इग्नोर मत करना। इस बार जो भी परीक्षा में पास होना चाहता है मैं पास कर दूंगी, लेकिन मेरा भी एक काम करना होगा। तो तुम्हें इस वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना होगा और 5 सच्चे दोस्तों